ख तो बना तो आरे लाने मैं तुम दसता तुम्हें कहना मैं कह अकाल तख्त तो महान है तीन कहना सिख पंथ की शान है मैं कहंगा अकाल तख्त तो आई आवास कहना पंथ खालसा जिंदाबाद मैं तीजी गल कह काल तख्त तेरी सोच से ती कहना पैरा गया देखो अकाल तख्त महान है लोक परलोक आख़िर चवर शतक तखते बालक दो जहान दिवाली निमाणिया निमान निताणिया ने कान धन धन साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब सचे पातशाह जी की पावन पवित्र हजूरी जो बैठी साहब चंदा जी सब तो पहला फतेह करो प्रवान करो वागुरु जी का खालसा वागुरु जी की फतेह आज अस धन गुरु तेग बहादुर साहब सत्य पातशाह जी के साढ़े तीन सौ साल शहीद पर समर्पित मनाई जा रही शताब्दी संबंधी पंथक बचारा करने वास्ते कटे होए हैं मेरे तो पहलों बहुत सारे बुलाया ने अपने विचार प्रगट किए 1996 उन्नीस सौ छियानवे तो बाद श्रोमणी अकाली दल जो सिख पंथ की राशि जमात सी इसका सिख सफा के आधार जो है वह फोरन लग पाया बेशक सरकार भी तीन बार बनाई ਪਰ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਬੜੀ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਪੰਥ ਦੀਆਂ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ ਜਿਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਨੇ ਆਪਣੀ ਰਾਸ ਦੀ ਜਮਾਤ ਨੂੰ ਤਲਾੰਗਰੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪਖਤ ਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇਹ ਵੀ ਮੰਨਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਚ ਸੀ ਕਿ ਪੰਥ ਦੀ ਜਮਾਤ ਹੈ और पंथ तो ही हो गई है ये रवानगी पैदा करने की जरूरत है ये रवानगी लिया की जरूरत है और यह सोचते दो दसंबर जो श्री अकाल तख्त साहब को आदेश जारी होया वो तो श्रोमणी अकाली दल रही चौके छिके मारा एक तो बहुत खूबसूरत जी है तैयार की गई बिल्कुल उसे तरह जिमें आर एस एस ने बीजेपी में पिछ तैयार करके दिखे और आर एस एस की तैयार की पिछले उत्ते बीजेपी हर सुचेर के चौके छिके ला रही साल से कि ऐसी पिच जी है तैयार कर दो हो पंथ की राशि जमात में और यह भी जी है पंजाब के चौके छिके लाए और पंथ दावनावान की तरह समाधि और उस दो दसंबर तो के हमनामे कुछ लीडर समझ ही नहीं सके और अजान मर्यादा को बिल्कुल ना समझे ड्यूटी लाती करो कई चुक लो कमर पसे कस लोच पड़ती जी श्री अकाल तखत साहब ने चौके छिके लाने वास्ते तैयार करके दिखती है ना अपनी राशि जमात पड़ी उन्होंने कन्या ला के इस पिछना शुरू कर और फटे वर्टे खड़े पार्टी यह मूर्ख साना कदम जो उसे क्या गया दो दसंबर के हुक्मनामे तो मुर्खनी हरपीत सिंह का हुक्मनामा या सिंह साहब जैनी रणधीर सिंह जी नहीं साहबानों का हुक्म गुरु ग्रंथ साहब सचे पातशाह की हजूरी देखते और अस इतिहास पढ़ते हैं चमकौर की जंग के लोग सिखा ने कहा महाराज तीस गली के चले जाओ महाराज कहने के नहीं के नहीं जाने। कह लगे महाराज तुम गली छड़ के चले जाओ जे शहीद हो गए साढ़े वर्ग के लख मिल के गुरु पैदा नहीं कर सकते और जे बहर चले गए वर्गे सतगुरु लखों सिख पैदा कर सकते हैं इस करके ताला रहना बहुत जरूरी है महाराज ने फिर जब कहा इतिहास कहेगा आपके सिख शहीद करा लेकर शहीद करा ले बच के निकल गए असी बच के नहीं जाना फिर पांच सिंगा ने धन गुरु गोबिंद महाराज को हुक्म किया और कसायासी कि सतगुरु जी अभी तेरे चुके अधिकारों की वरतों करते हैं तुम क्या है कि पंजाब च ताकत होएगी पंजाब च शक्ति होगी चुरु होगा अब अंतिकारतों करते हैं आदेश करते हैं कि चले गए धन गुरु गोबिंद महाराज ने गली छा जो कर लिया और गली छीजा का फैसला से और पंजा के फैसले तो मुनकर गरीब गुरु के फैसले में मुनकर होना मैं तो हम इतिहास की एक घटना इतिहास की एक वापी हुई जी है वाकियात जोड़ी है वो धेल सी करनी चाहता जब दिल्ली के बाबा राम राय ने मिट्टी मुसलमान की जगह जगह मिट्टी मान की कह दिता से धन गुरु हर राय साहब महाराज ने यह कहा कि साख नहीं है साढ़े मथे नंगेब की सभा के गुर की पंकती का एक अक्षर जोड़ा से वह बदल माता दिखाया बड़े करीब हो गया थी जब उन्हें पता लगा राम राय में मेरे पिता धन गुरुराज साहब छे पातशाह ने मैं छेद ने उस वे दिल्ली कीरतपुर साहब ना वही कररपुर साहब आया बा राम राय उन्हें अपने सेवक को जाओ घर जाओ मेरे पिता धन गुरु हर राय साहब महाराज को पुछो किन आया तो आ गया मंगता है मिले मिलवा गुरु हर राय के सचे पातशाह बाबा राम राय के सेवादार ने कहा कि महाराज जी धा पुत्र आया वो ही बता तो दर्शन करना चाहता है खिमा चाहन गुरु हर राय साहब महाराज कह लगे उसके करो बाबा राम राय ने कहते जिधर मूं उधर मुंह चला जाए पर सा दर्शन नहीं होना सेवादार राम राय बात महाराज ने कहाौर तो वक्श मेरे पिता ने कहा कि चित्र मूंह है खुद तुरज हम चितर मुंह है उधर जामाना कि लाहौर वालों तुर गया सिखा ने कहा महाराज बाबा राम राय ते आदेश की पालना करता लाहौर वाल तुर गया महाराज ने हुक्म भेज दिता लाहौर की सिख संगत में बाबा राम राय आ रहे हैं यह गुरु तो फिट गया इनको की पैसा मा बाबा राम राय लाहौर गया बहुत लोग मिल आए पर लाहौर की संगत जी है वो मिलने वास्ते नहीं गई लेकिन पांच सात सत भी उस सिख संगत के ऐसे सिख सन कहा कि जी असि बाबा राम राय में ना मिलने गए लोगों ने तो कचरा कर लिया कि पुत्र है तुम गए ही नहीं वो वो जा रहे हैं नए सरकार सख है कोई काम ही करावे सरकार को आपको मिलना चाहिए कह लगे कि मिलना तो चाहिए।, चाहिए पर गुरु का हुक्म है गुरु के हुक्म किलंघ सकते वो जो दस पंद्रह सो कह सके आप एक काम करिए कम करिए कहते गुरु ने यह कहा कौटी पैसा माथा नहीं टेकना कोई कौटी पैसा माथा नहीं टेकतेवाली टेक दें रुपया टेक दें भुकर लाभ ली हुम नामा जोड़ा गुरु का हो के बाबा राम राय को मिलने वास्ते चले गए तेजी पैसा कौटी पैसा मत्था नहीं टेकिया जाके किसी ने ठियाली टेक दी किया गुरु के हुक्म को भी डाल गए यह बाबा राम राय को भी डाले बाकी जी संगत थी धन गुरु हरराज साहब महाराज को महाराज लाहौर के उलंघना की श्री गुरु हरराज साहब महाराज ने जोर शब्द कहे कभी संतोष सिंह पूरा मन ने अपने प्रताप सूरज ग्रंथ के लिखे ने मैं उ लफ्ज़ नाझे करना चाहता वो कहें मह विष्ट गिरा होता है जिन्हें हुक्मनामे के ना क्या मूह मिठे गोल बोलिया करो जे लोग मिठे गोल बोजा करे और ना ही क्या कहने ये अंतर से खोटे रहण ये अंदरों खोटे हाँ कहने ये कंकर से खोटे रहण मुख मिश हिरा होता है मूह मिठे के बोल पा बोलिया करेंगे अंदरों छोटे होया कर अगे पता की कहा अगे कवि संतोख सिंह लिखते हैं गुरु हराज साहब ने कहा गुरपच मान्य सिख है दूरी जरा गुरु के बचन मत कहते हैं कनकी मत न कद सिखा की कहीं अकल नहीं करेगा यह सिखा की कदम मतसाद नहीं करेगी और अफसोस कि दो दसंबर में हुक्मनामा आया और पांच सतुतरी जिसे भुंतरा करने वास्तव बै गए बैठे किसी चैनल कहते क्री अकाल तख साहब की पिछ को अभी खेले मानता रद्द हो चुकी बीजेपी मानता तो रद्द नहीं होती श्री आर एस एस दिच से खेड दी है और सरकार बना रही है हिंदू राजा है स्थापित करने के सुपने देख रहे थोड़ी मानता रद्द थोड़ी मानता शिवसेना शिवसेना नहीं खेलनी धर्म की पिछड़े वो कभी मानता नहीं, तो नहीं, नहीं, नहीं रातूराबाद का ओवैसी खेल कौन नहीं रहा पिछड़े कि ट्रंप नहीं रहा, थोड़ी मानता रातू नी अकाल तखत साहब तो आए हुए हुक्मनामे के विरोध में जाके जे मानता रद्द होंगी है, है तो फिर सौ बारी होती यह मानता तो अभी रहना भी है मानसिकता श्रोमणी अकाली दल रात दिल्ली के प्रबंधक कमेटी वालों एक कन्वैशन बुलाई गई थी सदार हरमीत सिदा वालों बड़ा भरवाकट से मैं उस अकट के आख्या यह हुकूमत हमेशा श्री अकाल तख्त साहब में चुनौती दे और श्रोमणी अकाली दल का वर्कर श्रोमी अकाली दल के लीडर श्री अकाल तख्त साहू कहते भी सुपने की चुनौती देने वास्त सोच ये चंदको ने चाल लोग ने जिन्होंने श्रोमणी अकाली दल के चलते हुए जहाब में जो है छेद करके डोबा दिता हुआ मैं एक होर गल धेल करना मानजो सिंह साहब कैदी रणधीर सिंह जी ने कहा बहुत जरूरी है पंखी जमात में बचा और ने बार को ते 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 एक शख्स दस साल वापसी पार्टी को बाहर कटे सिर्फ इस करके नहीं कि उन्हें जथेदार का अपमान किया जथेदार बारे टिप्पणियां की बल्कि एक करके भी क्योंकि पकड़ बहना के लिए श्रोमी अकाली दल का बहुत बड़ा नुकसान इतों तक के एक सुनते सियाने लीडर जोड़ा पार्टी के कहने वास्तव जोड़ा पार्टी में मजबूर होना पाया जिद के कारण गटिया सिंह तो यह भारे पत्थर की तरह जहाज ये भारे पत्थर की तरह और जहाज को बहर कटो शायद जहाज पानी से थोड़ा ऊपर आ जाए और जो ही असि श्री अकाल तख्त साहब को उस पत्थर नाहर का आदेश जारी किया पत्थर ने चीक मारियां मैंने तो बहर सुक्टिया जा रहा हैदार खतराब ने हुक्म करता भी नहीं पत्थर बहर नहीं कड़ना ये पत्थर बहर नहीं कड़ना पर कहना पड़ना से क्योंकि श्री अकाल तख्त साहब का हुक्म से फिर भुंसल कट ली क्या चलो एवं कहो बहर ना कड़ो रस्सा बन के नाल ही लगा रस्सा बन के नालया है वो कुकर निशान करी क्या ਜਦੋਂ ਜਹਾਜ਼ ਜਦੋਂ ਲਹਿਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਪਰ ਥੱਲੇ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਨਾਲ ਬੰਨਿਆ ਪੱਥਰ ਜਿਹੜਾ ਪਿੱਛੇ ਹਟਦਾ ਫਿਰ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਗਰੋਂ ਪਾਈਦਾ ਤੇ ਜੰਡ ਪਾਈ ਪੁਰਾਏ ਜਾਂਦਾ ਚੱਪ ਪਾਈ ਪੁਰਾਏ ਜਾਂਦਾ ਔਰ ਰੱਸਾ ਲਾ ਦਿਓ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿਓ ਥੱਲੇ ਜਦੋਂ ਜਹਾਜ਼ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਟੱਕ ਕੇ ਰੱਖ ਲਾਂਗੇ ਪਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲਾਉਂ ਉਹ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਉਹ ਢੋਗ ਰਿਹਾ ਜਹਾਜ਼ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹ ਇੱਕ ਪੱਥਰ ਨਹੀਂ ਐ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਮਗਰੋਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਕਾਹਦਾ ਕਹੜੇ ਦਿੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰਨ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਹਨੇ ਮਰਨ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਛੇਤੀ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬੋਲਿਆ 22 ਸਾਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼ਰੋਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪੀਤੀ ਕੇ ਪੜਿਆ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੰਪਰਾ ਆਪ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਸੂਣ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਰੱਖ ਲੈਦੇ ਸੀ ਇਹ ਕੋਟ ਭਰਦੇ ਸੀ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਕੋਟ ਭਰਦੇ ਸੀ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਕੋਟ ਭਰਦੇ ਸੀ ਫਿਰ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ अज्रोमणी अकाली दल के खैर सुबह बने है कहें अभी नुकसान ही नहीं होता कें मेरे दिल जाम कर रहे हैं कहीं किसी दिल जाम कि पार्टी का नुकसान तो नुकसान बाज सागत जीबीणी अकाली दल ने मजबूत करना कायम करना अग के वक्त की बहुत बड़ी जरूरत है और जिड़ी लीडरशिप जी गुमराह हो गई है जी श्री अकाल तख्त साहब में चुनौतियां दे रही है वो तार तार मैं इन भी अपील करा कि भाई समझ दो अभी कोई श्रोमणी अकाली दल के दुश्मन नहीं हा अभी यह सोचा कि जिम्मे आर एस एस ताकत आती है बीजेपी सरकार बना है कि उन्होंने पंथ ताकत देने श्रोमणी अकाली दल की सरकार बने पर यह समझ ही नहीं सके साथ भावना सावना समझ ही नहीं सके गुरु ग्रंथ साहब छके पातशाह मैं तलमान करके कह रहा साोच दो दिसंबर तो का हुक्मनामा जारी करने वाले यह की जमात मजबूत होनी चाहिए है कमजोर नहीं होनी चाहिए यह सोच से होर कोई सोच नहीं परिवार किसी व्यक्ति में कोई दुश्मनी नहीं थी पंथ दावनावान की तरमानी करना साल से असि पंथ दावनावान की तर्दमानी की एक गल मामूर कहते बीबी जी ने कहा है कि हुक्मनामे तब्ली नहीं हो सकती देखो एक हुक्मनामा होता है जोथ दावनावान की तर्जमानी करता जो हुमनामाथ दावनावान की तर्जमानी करता है वन तब्दील करके ऐसा हुक्मनामा कदा तक जारी नहीं किया जा सकता जीवन पंथ दावनावान के उल्ट हो जहां हुक्म पंथ दावनावान की तर्जमानी नहीं करता तब्दील करके ऐसा हुक्मनामा जा सकता जिन्हें पंथक भावनावान की तर्जमानी करता होगी वही उदाह अच्छा महाराज साहब ने कहा कि एक हुक्मनामा हो जिने क्लीन चिट देते थे वो हुक्मनामा तब्दील होया हफ्ते बार और उन्हें सिंह साहबाना ने किया क्यों तब्दील किया हुक्मनामामनामा इस करके तब्दील किया क्योंकि पहला हुक्मनामा जो पंथक भावनावान की तर्जमानी नहीं करता मनामाथक तो नहीं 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 तो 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 कर भावनाल करा ला तब्दील नहीं होना क्यों क्योंकि यह हुक्मनामा पंथ दावनावान की तरफमानी करता तब्दील करके पंथ दावनावान के उल्ट हुक्मनामा जारी हो ही नहीं जेटा मन लो तरजों नहीं डुबना पाया गल बाकी है जेटा इन बिहार मन लो तरजों नहीं दुनिया की कोई ताकत बचा नहीं मा इन बिन्द मन लो इन बिन्द मन लो इतिहास के उदाहरण गुरु साहब कोई शब्द निकलिया सिखा ने एक लग मत अखर की जी पालना की धन कोई महाराज का आदेश की है आत्मा ग्रंथ च शरीर पंथ थ की प्रसनिधता करना है पंथ की प्रसन्धता करते हैं पंच प्यरे तथ्य इस करके इस हुक्मनामे एक दिखे हुए मामूली जरा है वह हरकना समझो हर्थ ना समझो यू मननेजूदा लीडरशिप जी पढ़ाई है इन इनकारी ना दिण हो जहां ज्यादा इनकारी होगा तो गुरु पंथ वालों फटकारया जाएगा दुकारिया जाएगा पक्का दे तो है इस करके खास करी मैं इतों के नौजवान जो बैठे हैं मैं उन्होंने जरूर अपील करू कि असी हिस्सा नहीं होता है विकास डिवेलपमेंट जीन अभी कह देंगे